हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका एक बार फिर से न्यू व्लॉग में। तो आज के व्लॉग में फ्रेंड्स हम करने वाले हैं एक ट्रैक्टर के ट्रॉली का पेंटिंग। तो हम जाने वाले हैं फ्रेंड्स ग्राम पड़रिया में, चलकर देखते हैं ट्रॉली कैसा है और उसको पेंटिंग करेंगे और उसको सजाना भी है। तो मैं रेडी हो चुका हूँ, तो साथ में छोटू भी चलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं और मिलते हैं पड़रिया में। मोबाइल भी है, अरे वो तो देख चले है, चला चला। फ्रेंड्स तो घर पहुंच चुके हैं हम। तो फ्रेंड्स ट्रॉली बहुत ही ज़्यादा जर्जर था फ्रेंड्स, पूरे ट्रॉली में जंग लग चुका था। तो फ्रेंड्स आज बस घिसाई हुआ और एक कोट किए हैं फ्रेंड्स। अभी फ्रेंड्स उसमें एक कोट और करेंगे और एक कोट और में भी नहीं आएगा तो लगभग 3 कोट करना पड़ेगा। तो आज फ्रेंड्स ज़्यादा काम नहीं हो पाया, बस ट्रॉली घिसाई लग गया और पुताई बस। तो कैसा लगा व्लॉग तो उतना अच्छा नहीं होगा पर ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स इस व्लॉग को यहीं ख़त्म करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।